क्या आप भी हैं इस तरह खर्राटे से परेशान, या आपके कोई परिवार संबंधी भी हैं इस तरह से परेशान? तो देर ना करें, शीघ्र लाभ पाए और लिखे हमारा होम्योपैथिक टिक्स काली बैक्रोम 200 2 बूंद सुबह शाम, लेमना माइनर 200 2 बूंद सुबह शाम और हाइड्रास्टी स्कैन प्लस लेमना माइनर क्यू, ये दोनों मिक्स कर 10 बूंद सुबह शाम ले और जल्द ही छुटकारा पाए। धन्यवाद।